गेको और कराटेसोरस। कठपुतलियों के शो के लिए एक्साइटेड हो ना? हाँ, मेरी कठपुतली देखो। देखो ग्रेग गुड़िया के साथ खेल रहा है। ये गुड़िया नहीं है, ये कठपुतली है। हाँ हाँ जो भी है। क्या खुशबू है। लगता है कैंटीन में कुकीज बन रहे हैं। यम। कैमरॉन की बात को दिल से मत लगाओ ग्रेग। कठपुतली की शो के लिए जगह पकड़े। क्या कठपुतलियाँ वो गायब हैं? गायब? सॉरी बच्चों, कठपुतलियों के बिना ये शो नहीं हो सकता। एक पतंगा, इसका मतलब इसके पीछे लूना गर्ल का हाथ है। पीछे मास्क, हम आ रहे हैं रातों रात दिन को बचाने। लो हो गई रात और एक बहादुर हीरोज की टोली आ रही है बुरे विलन्स को आपका दिन बिगाड़ने से रोकने के लिए। जिसकी है तेज दौड़, रोके ना कोई मोड़, वो है आउलेट। जिसकी है उल्लू की नजर, फिर भी दुनिया बेखबर, वो है गेको। जिसके टोले हर जगह मचाए शोले, वो है कैट बॉय। हम हैं पीछे मास्क। कठपुतलियों को ढूंढते हैं। कैट कार में चलो। वो क्या था? गायब हो गया। नाचो कठपुतलियों नाचो। कठपुतलियाँ मिल गई। रुको, पहले रास्ते के बीच में क्या आया था वो तो पता कर ले। वो तुम लोग पता करो, मैं अंदर जाकर कठपुतलियों को देखता हूँ। मतलब लूना गर्ल को रोकता हूँ। गेको का धांसू अदृश्य कवच। ये क्या? ये तो कैमरॉन है। हाँ, वो नींद में चल रहा है। वो सोया है पर वो सपना देख रहा है कि वो चल रहा है। हमें इसे वापस सुलाना होगा। हाँ, पर हम धांसू दौड़ और धांसू पंख नहीं इस्तेमाल कर सकते। उससे वो जाग सकता है और उसे झटका भी लग सकता है। कठपुतलियाँ वापस कर दो लूना गर्ल। हाँ, कभी नहीं चिपकू चिपकली। पतंगो, उसे दिखा दो अपनी करामात। नहीं, ये मजाक नहीं है। बिल्कुल है, ये सबसे बढ़िया कठपुतली शो है। वो क्या? बहुत अच्छे चिपकली के बच्चे। अच्छा, तो प्लान ऐसा है। गेको, गेको, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, पर कठपुतलियाँ उसके पास है। पीछे मास्क, आगे बचाने। बिल्ली की धांसू दौड़। पकड़ो उन्हें पतंगो। उल्लू के जादू मार। पतंगो, क्या कर रही हो तुम? बहुत अच्छे पीछे मास्क। क्या कठपुतलियाँ ठीक है? हाँ, पर कैमरॉन नहीं। हमें लगा तुम मुसीबत में हो इसलिए हमने उसे छोड़ दिया। कैमरॉन कौन है? मैं तो कठपुतलियों को वापस लेने की कोशिश कर रहा था। कैमरॉन यहाँ पर क्या कर रहा है? कैमरॉन कौन है? वो नींद में चल रहा है। कैमरॉन कौन है? हमें उसे घर ले जाना होगा। हाँ, कठपुतलियों से ज्यादा उसे हमारी जरूरत है। कैमरॉन कौन है? ये तो एक बहुत बढ़िया कठपुतली बन सकता है। वो उसे जगा देगी, उसे रोकना होगा। कठपुतलियों को ऐसे नीचे मत फेंको। देखो तो ये कितनी प्यारी हैं। क्या बात है कठपुतलियों, थोड़ा सा डांस हो जाए। मेरे दोस्तों को हाथ दिखाओ। पीछे हट जाओ लूना गर्ल। नींद में चलने वालों को जगाते नहीं मैं है। उसे जगाऊंगी नहीं, पर उसके साथ खेल तो सकती हूँ ना। लूना गर्ल के पास आओ कठपुतली। नहीं। मेरे रास्ते से हट जाओ। गेको, कठपुतलियाँ छोड़ो, हमें मदद करो। मैं बस आ रहा हूँ दोस्तों। चलो कठपुतलियों, मुझे मेरे दोस्तों की मदद करनी है।
अब ये मेरा है। देख धांसू बम। बिल्ली की धांसू छलांग। पकड़ लिया सोते हुए लड़के। हम पहुंच गए। अब यहाँ बैठ जाओ एकदम आराम से। दोस्तों मैं आ रहा हूँ। देखो तो इसे, ये तो रेंगता हुआ डायनासोर लगता है। खर्राटे मारने वाला डायनासोर। मैं इसे बुलाऊंगी खर्राटेसोरस। वाह, लूना गर्ल सचमुच उसे एक कठपुतली की तरह नचा रही है। गेको, हमें लूना मैग्नेट लेना होगा, पर हम कैमरॉन को जगा नहीं सकते। वो मुसीबत में फंसता ही नहीं अगर तुम उन कठपुतलियों के साथ खेल नहीं रहे होते। तुम हमारे साथ हो? हाँ, बिल्कुल, माफ करना। ठीक है, तैयार पीजे मास्क्स। देख धांसू बम। अरे हट जाओ पतंगो, मेरा लूना मैग्नेट वापस दे दो। अच्छा कैमरॉन, अब तुम्हें सुलाते हैं। अब इसे चलाते कैसे हैं? वाह! गेको, तुम क्या कर रहे हो? मैं उसे सुरक्षित जगह पर ले जा रहा हूँ। जरा देखो। मैं हूँ खराटेसोरस। मैं रेंगते हुए जा रहा हूँ। चलो इस तरफ। उप्स, माफ करना, इस तरफ। गेको, उससे खेलना बंद करो। नहीं, मजा आ रहा है। अब मेरे पास कठपुतलियाँ और कैमरॉन भी है। छोड़ दो मुझे। पकड़ नहीं सकता। देखो, उससे कठपुतली बनाना बंद करो। उसे चोट लग जाएगी। कुछ नहीं होगा, मैं उसे सुरक्षित जगह पर ले जा रहा हूँ। उसका पीछा करो। गए काम से। मुझे ये सुरक्षित नहीं लग रहा है। मैं रोक नहीं सकता। अगर वो गिर गया तो उसे पूरी तरह से चोट लगेगी। हाँ, और फिर तो वो जरूर जाग जाएगा। मैं उसे नीचे ले आती हूँ। अरे कोई फायदा नहीं, मैं पहुँच नहीं पा रही हूँ। ये क्या हो रहा है? ओह, ये सब मेरी गलती है। अगर मैं खेल नहीं रहा होता तो कैमरॉन अपने घर में सुरक्षित होता। कोई बात नहीं गेको, पर अब उसे नीचे लाना होगा। इसे पकड़ो, अब हीरो बनने का वक्त आ गया है। गेको के डोले सबको धो ले। मैंने उसे पकड़ लिया। पतंगो, मेरा लूना मैग्नेट वापस ले आओ। यहाँ आओ खराटेसोरस, तुम पहुँच गए। मैं नहीं पहुँच सकती। अब हम इसे नीचे कैसे ले आएंगे? दूर हो जाओ उससे, वो मेरा है। चलो दोस्तों, अब हमें कैमरॉन को घर ले जाना है। वाह! आइडिया, उसके नाक का फायदा उठाओ। वो हमेशा मीठी खुशबू के पीछे भागता है, याद है ना? कुकीज, बिल्ली की धांसू दौड़। कुकीज, यस! पकड़ लिया। अब तुम मेरी कठपुतली हो। नहीं, वो मेरा है। नहीं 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 नहीं। हमने कर दिया। लेकिन कैमरॉन कहाँ है? नहीं! बच गया।
रुको, मैं मेरा लूना मैग्नेट वापस लाती हूँ। आओ और ले लो। मेरा लूना मैग्नेट लेके वापस आओ। मैंने वो लूना मैग्नेट ऐसी जगह छिपाया है कि वो कभी भी ढूंढ नहीं पाएगी। अब चलो खराटेसॉरस को घर छोड़ देते हैं। पीजे मास्क मिलाओ हाथ। ओह, माफ करना, अब खेलना बंद कर दिया। क्योंकि कैमरॉन को बचाया हमने रातों रात। सुनो कैमरॉन, क्या कर रहे हो तुम? कुछ नहीं, मतलब ये दिखता है उतना आसान नहीं है। हाँ, पर मैं तुम्हें सिखाता हूँ। अरे देखो, ये चल रहा है। और इसे भी कुकीज बहुत पसंद हैं।